welcome back to my channel. Hi, my name is Vidushi. You all must be thinking कि आज Saturday को video कैसे, because I used to post my videos on Tuesdays, but I made a little decision कि I will be posting 2 videos in a week. I'll try my best. Okay, let's move further. तो टाइटल से आप लोग को आइडिया लग गया होगा कि दिस वीडियो इज ऑन व्हाट. यस, इट्स अ हेल्थ रिलेटेड वीडियो. इज गोना शेयर विथ यू माय इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक जो मैं एंड मेरी फैमिली 4 महीने से ले रहे हैं. एंड यू ऑल मस्ट बी थिंकिंग कि मैंने अपनी नीड से अलग वीडियो क्यों बनाई है, बिकॉज माई वीडियोज़ आर मोस्टली ऑन होम रेमेडीज, ब्यूटी. बट आई जस्ट वांट टू टेल यू कि ये मेरी नीड से बिल्कुल भी अलग नहीं है, बिकॉज ये ड्रिंक आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्गर रखती है, ब्लड सर्कुलेशन एंड डाइजेशन सिस्टम प्रॉपर रखती है. एंड इफ़ अगर डाइजेशन सिस्टम, ब्लड सर्कुलेशन हमारी बॉडी का प्रॉपर है, हमारी बॉडी अंदर से हेल्दी है, तो ऑब्वियसली उसका इफेक्ट हमारी स्किन पे पड़ता है. हमारी स्किन बहुत हेल्दी होती है एंड ग्लोई होती है. तो या नो कि इट्स कोरोना टाइम एंड व्हाट वी कैन गिव फ्रॉम आवर साइड बेस्ट इज़ टू कीप आवर इम्यूनिटी स्ट्रॉन्गर, अच्छी डाइट लेकर एंड अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखकर. तो लेट्स प्रोसीड फर्दर. ओके, तो यहाँ पे मैंने लिया लेमन ग्रास. लेमन ग्रास नहीं है तो आप बाद में जब ड्रिंक बन जाए तो उसमें लेमन डाल सकते हैं. देन तुलसी लीव्स, देन काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर, क्लोव यानी लौंग, देन सिनेमम यानी दालचीनी. इन सब को अच्छे से थोड़ा सा क्रश कर लीजिए ताकि इसका फ्लेवर और अच्छा आए. देन इसको वाटर में डाल दीजिए. देन 2 इलायची. देन उसके बाद मैंने लिया गिलोय. ये वेट लॉस एंड डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है. इतनी क्वांटिटी इनफ है. देन अजवाइन एंड देन ग्रेटेड जिंजर. इन सबको अच्छे से डाल के आप इसको बॉईल होने के लिए रख दीजिए स्टोव पे. देन जब ये बॉईल होकर थोड़ा सा कलर चेंज कर दें एंड वाटर कम हो जाए, देन इट्स रेडी. देन तो ये थी हमारे काढ़ा बनाने की रेसिपी. आई होप आपको समझ आ गया होगा. एंड दैट्स ऑल फॉर द वीडियो. आई होप यू रियली लाइक्ड इट. If you really loved it, hit a like button, share, subscribe to my channel and stay tuned for more such videos. Let's meet in another video. Until next time, stay tuned, stay happy and stay healthy. Bye.